Hello guys and welcome to my channel Black Parrot. Today we are going to one more video of Guns of Bombs. So guys, this game is true PUBG. This game is true like PUBG, Free Fire, like that only. Multiplayer game, online game and best game. If अगर आपको छोटे मोटे एमबी यानी 1 2 या 3 एमबी का मोबाइल फ़ोन है, 1 या 2 जीबी का मोबाइल फ़ोन है, 1 सॉरी एमबी में बोल रहा हूँ, जीबी 1 या 2 जीबी का अगर मोबाइल फ़ोन है तो आपके मोबाइल में भी ये बेस्ट चलेगा और बिल्कुल पबजी जैसा गेम है। आपको यहाँ पे भी अच्छा लगेगा और बिल्कुल रियल प्लेयर्स होंगे, लाइव प्लेइंग होगी, काफ़ी अच्छा बात है। तो चलिए इस गेम का एक गेम प्ले हो जाए। मैंने इस पर और वीडियो बनाऊंगा, देख लीजिएगा आप। एम फॉर द हेड, फार्म, चलो अच्छा बात है। बिल्कुल पबजी से गेम है, लेकिन अगर आप इसमें मर गए तो आप फिर से जिंदा होंगे। हम लोग को इसमें टीम बनाया रहता है, टीम है हम। जैसे ब्लू वाला जो आगे मेरे है वो टीम है मेरा, और जो रेड कलर में रहेंगे वो हो गए मेरे दुश्मन। भले ही इसमें थोड़ा इसकी जो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन तब भी ठीक ही है। कहीं फायरिंग हो रहा है कि इसने मुझे मार दिया। वो किधर मार रहा है? इधर है। असल में गाइस कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, इसकी वजह से हम लोग के कनेक्शन के साथ कुछ प्रॉब्लम आ रहा है मेरे। ऐसा तो होना नहीं चाहिए। मेरे पास वाईफाई भी है। तो गाइस वैसे मेरा काम तो हो गया, क्योंकि आपने देख ही लिया कैसे ये पबजी जैसा गेम है। और थैंक यू गाइस वाचिंग दिस वीडियो। आई होप यू विल लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल। भले इसका क्वालिटी नहीं अच्छा है, लेकिन हर एक गेम से कंपैरिजन नहीं कर सकता भाई। ये 1 और 2 जीबी में खेलता है, वो भी लाइव प्लेयर आप खेलते हैं, तो क्या इसमें कमी क्या है। थैंक यू गाइस वाचिंग दिस वीडियो।